हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका चैनल केमिस्ट्री एडवाइस में। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको मोती पिष्टी के बारे में जानकारी देंगे। तो आइए दोस्तों जानते हैं मोती पिष्टी के बारे में। दोस्तों, मोती पिष्टी और मोती भस्म पर्ल या मोती से बनाई जाने वाली आयुर्वेदिक औषधि है, जिसे आयुर्वेद के साथ यूनानी चिकित्सा पद्धति में भी इस्तेमाल किया जाता है। मोती का आयुर्वेद में बहुत बड़ा महत्व है। इसके चमत्कारिक गुणों के कारण मोती एक बेहतरीन एंटासिड और नेचुरल कैल्शियम का बेस्ट सोर्स है। पित्त को शांत करना और कूलिंग एक्शन इसमें मेन काम है। मुक्ता पिष्टी या मुक्ता भस्म के इस्तेमाल से कई सारे रोग दूर होते हैं। इसके इस्तेमाल से कैल्शियम की कमी, हर तरह की कमजोरी, नर्वसनेस, पुराना बुखार, खांसी, अस्थमा, हिस्टीरिया, हृदय रोग, ब्लड प्रेशर, रक्तपित्त, पाचन की प्रॉब्लम, वीर्य विकार, रिकेट्स, डायबिटीज, प्रमेह, एसिडिटी, अल्सर, पेप्टिक अल्सर, आंखों की प्रॉब्लम और शारीरिक कमजोरी जैसे कई तरह के रोग दूर होते हैं। आइए दोस्तों, अब जान लेते हैं मोती पिष्टी और मोती भस्म क्या चीज है और कैसे बनती है। मोती पिष्टी और मोती भस्म दोनों फाइन क्लास की मोती से बनाया जाता है। आइए अब जान लेते हैं इसे कैसे बनाया जाता है। मोती पिष्टी बनाने के लिए मोती चूरे को गुलाब जल में रोज 11 दिन तक घोटकर फाइन पाउडर बनाया जाता है। यह मोती पिष्टी या मुक्ता पिष्टी के नाम से जानी जाती है। मोती भस्म बनाने के लिए मोती को शोधन, मारण जैसे प्रोसेस से गुजारने के बाद गुलाब जल में खरल कर टिकिया बनाकर सुखाने के बाद उपलोक की तीव्र अग्नि देकर भस्म बनाया जाता है। मोती भस्म से ज्यादा कुल मोती पिष्टी होती है, इसलिए मोती पिष्टी का इस्तेमाल ज्यादा किया जाता है। मोती पिष्टी या मोती भस्म के गुणों की बात करें तो यह दाह या शरीर के अंदर बाहर हर तरह की गर्मी और जलन को दूर करने वाली, पाचन शक्ति बढ़ाने वाली और ज्वर नाशक, कफ नाशक, खांसी, अस्थमा दूर करने वाली, दिमाग को ताकत देने वाली, याददाश्त और बुद्धि को बढ़ाने वाली, त्वचा में निखार लाने वाली, वीर्यवर्धक, वीर विकार नाशक, चेहर का असर कम करने वाली और कैल्शियम का बेहतरीन सोर्स है। आइए अब जान लेते हैं इनके फायदों के बारे में। शरीर में कैल्शियम की कमी को दूर करने के लिए मोती पिष्टी या मोती भस्म आयुर्वेदिक की सबसे हाई क्लास मेडिसिन है। इसमें हाई क्लास कैल्शियम होता है जो हड्डियों, मसल्स और दांतों को मजबूत बनाता है। यह बॉडी में पूरी तरह से ऑब्जॉर्व होती है। अगर आपको अंग्रेजी दवा का कैल्शियम बॉडी में ऑब्जॉर्व नहीं होता है तो मोती पिष्टी का इस्तेमाल करना चाहिए। शीतल प्राकृतिक या कूलिंग नेचर होने से यह बॉडी की हर तरह की गर्मी और जलन को दूर करता है। पित्त की अधिकता को दूर करता है। एसिडिटी, हाइपर एसिडिटी, अल्सर, गैस्ट्रिक, अधिक प्यास लगना, हाथ पैर और आंख की जलन, नाक मुंह में खून आना जैसी प्रॉब्लम को दूर करता है। इसके इस्तेमाल से नर्वस सिस्टम को ताकत मिलती है। सर दर्द, एपिलिसिस, दिमागी दौरा पड़ना, स्ट्रेस, चिंता, तनाव, मानसिक विकार, दिमाग की खराबी, पागलपन इत्यादि में इसका इस्तेमाल किया जाता है। मोती पिष्टी हार्ट को ताकत देती है। हाई ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल को कम करती है। हार्ट की कमजोरी और हृदय रोगों में इसका इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। पुरुष रोगों के लिए सफलतापूर्वक इसका इस्तेमाल होता है। यह वीर विकार को दूर करती है। सीमोन क्वालिटी और कंटेंट को बढ़ाती है। भरपूर जोश और तनाव लाती है। यौन इच्छा की कमी को दूर करती है। इसके इस्तेमाल से मूत्र रोग भी दूर होते हैं। महिला रोग के लिए भी बेहतरीन टॉनिक है। हर तरह की पीरियड्स की प्रॉब्लम, ल्यूकोरिया, मेनोपॉज और गर्भाशय की प्रॉब्लम को दूर करती है। बच्चों से लेकर बड़े बूढ़ों और प्रेग्नेंट महिलाएं भी इसका इस्तेमाल कर सकती हैं। मोती पिष्टी को डाबर, बैद्यनाथ व अन्य कई कंपनियां बनाती है। इसका सेवन आप डॉक्टर की सलाह से कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी जानकारी मोती पिष्टी के बारे में। जाने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में दिए गए बेल आइकॉन को टैप करें। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत